हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे स्नीज का हिंदी और इंग्लिश मीनिंग या अर्थ क्या होता है। स्नीज का हिंदी अर्थ होता है छींक, छींक आना, छींकना, छींक मारना। वहीं इसका इंग्लिश मीनिंग होता है टू मेक एयर कम आउट ऑफ योर नोज सडनली एंड नॉइसली इन अ वे दैट यू कैन नॉट कंट्रोल, फॉर एग्जाम्पल बिकॉज यू हैव अ कोल्ड। एग्जाम्पल के द्वारा समझते हैं इसे। एग्जाम्पल, डस्ट मेक्स मी स्नीज। यहाँ स्नीज का अर्थ होता है छींक। उदाहरण, धूल मुझे छींक देती है। इसी के साथ आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियोज़।